देखिए आज हमने बनाया है सर्दी, खांसी, जुखाम और बुखार के लिए एक बहुत ही अच्छा सिरप जो घर में आसानी से आप बना सकते हैं और इमरजेंसी में इसको बच्चों को और आप इसको ले सकते हैं। तो जो बहुत ही हेल्पफुल रहता है हेल्थ के लिए हमारे, और बच्चे भी अच्छे से पीते हैं इसको। तो चलिए इस रेसिपी को बना लेते हैं। हाय एवरीवन, जय श्री राम, वेलकम टू माय स्टाइल फूड। देखिए आज हम जो सिरप बना रहे हैं वो इन्हीं सब चीज़ों से बनाएंगे। तो ये देखिए हमने अदरक लिया है, इसको हमने धोकर और छील लिया है इसे। और ये तुलसी के पत्ते लिए हैं, ये लौंग है, 4 पीस हमने लौंग लिया है, ये दालचीनी का टुकड़ा है और ये गुड़ है थोड़ा सा। तो चलिए सबसे पहले हम अदरक को किस लेते हैं और इसको हमको महीन किसना है, तैयार कर लेना है। आप चाहें तो कूट कर भी इसमें डाल सकते हैं, कोई फ़र्क नहीं पड़ता इससे, कूट कर डालें या किस कर। तो देखिए हमारा ये तैयार हो चुका है अदरक। और अब हम आगे का प्रोसेस कर लेते हैं। तो देखिए हमने आंच पर ये पैन रख दिया है और इसमें हमने 1 कप पानी डाल दिया है, 1 कप। और इसमें हम थोड़ा सा मिला देते हैं ये तुलसी का पत्ता, ये लौंग डाल दिए हैं, दालचीनी का टुकड़ा भी डाल देंगे। और अब हम इसमें ऐड कर देते हैं अदरक। तो अदरक को डाल देते हैं और आंच को हमको मीडियम ही रखना है और इसको हम मीडियम ही आंच पर हम इसे बॉईल कर लेंगे। अभी हम इसमें 1 कप पानी और ऐड कर देते हैं अब हम। और ये हमने देखिए 2 कप इसमें पानी डाला है। तो हमको इसको उबालना इतना है जब तक कि हमारा ये 1 कप ना तैयार हो जाए। और ये गुड़ है तो इसको भी हम डाल देते हैं। और फ्रेंड्स ये बहुत ही अच्छा एक सिरप है कि सर्दी, खांसी, बुखार में भी ये काफ़ी रिलीफ देता है। तो इसको ज़रूर बना के बच्चों को पिलाइए, खुद भी पीजिए। मौसम चेंज हो रहा है तो बहुत ही ज़्यादा दिक्कत आ रही है, सर्दी, खांसी, जुखाम, बुखार, ये सब चीज़ें हैं। और देखिए हमने हल्दी डाल दिए हैं 1 टीस्पून। तो इसको भी हमने अच्छे से इसमें मिलाकर बॉईल कर लेना है। और आँच को हमको मीडियम ही रखना है। और देखिए कितने आसानी से हम घर में ही इस रेमेडी को तैयार कर रहे हैं। और ये बहुत ही अच्छा सिरप बन के तैयार हो जाता है इस तरह से। और देखिए ये हमारा सिरप बन के तैयार हो गया है। तो अब हम इसको निकाल लेते हैं, आँच बंद कर देते हैं और हम इसको एक गिलास में हम इसे छान लेंगे। तो देखिए छान, और इसको स्पून की सहायता से इसका सारा रस निकाल लेंगे, जिससे बाकी बचा हुआ इसमें जूस है जो वो भी निकल जाएगा। और ये हमारा सिरप बन के तैयार हो गया है। और इसे आप बच्चों को सुबह, दोपहर और शाम को 2 स्पून आप दे सकते हैं। और ये हमारा इस तरह से होममेड सिरप तैयार है। तो आप इसको पीजिए और बच्चों को पिलाइए, इमरजेंसी में बहुत ही राहत देता है। और आपको ये मेरी रेसिपी कैसी लगी ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। और इस तरह से और आपको होम रेमेडी अगर मेरी पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। मैं और इस तरह के अच्छी सी रेसिपी लेके आऊँगी। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। राम राम।